क्या कहते हैं, सरकार में हालात बहुत अच्छे थे, क्या कहें शिवम जी? और 2014 में तो हालात ओमकार जी से भी कहना चाहता हूँ, तब 8,000 थी और अब तो 18,000 हो गई। अगर इतना मेहरबानी आप भी किए होते तो कहां से कहां पहुंच गए, वो बात पीछे की मत खोदिए। मौके पे देखिए, भारतीय जनता पार्टी आज कितना है हमारी प्रतिमा, आज की बात कीजिए, क्योंकि किसान आज लड़ाई लड़ रहा है। आपसे लड़ाई लड़ता था और आपसे बराबर लड़ाई लड़ रहा था जब सत्ता में आप थे। इस समय सत्ता में जो पूंजीपतियों की सरकार है, हम उससे लड़ाई लड़ रहे हैं। इसीलिए हमारे नेता कहते हैं इस समय सरकार किसी की नहीं चल रही, इस समय सरकार बड़े बड़े पूंजीपतियों की चल रही है, उन्हीं की बात मानी जा रही है। किसान की कोई सुनने वाला नहीं है, व्यापारी का कोई सुनने वाला नहीं है। मैं अपने मित्र की बात का जवाब दे रहा था जो ठीक है भाई साहब, मान लिया मैंने आपकी बात मान लिया, क्योंकि आप पीछे की बात कर रहे हैं। इस समय जो हमारी सरकार से लड़ाई चल रही है, मैं उसकी बात कर रहा हूं। सही है। इस समय कितनी आग दोगुनी हो गई है। इस समय व्यापारी का क्या हाल है, जाकर के मार्केट में देखिए, बेमौत व्यापारी मर रहा है, किसान परेशान है, मजदूर परेशान है। इस समय खाने को लाले हो रहे हैं, एक एक छोटा बड़ा दुकानदार कितना परेशान है। आप 6,426 की बात कर रहे हैं, तब क्या आई थी, आज की आज देखिए, रोड पे मारामारी बची। आज से 3 साल पहले जो लेबर 400 में मिलता था, आज लेबर कह रहा 250 में हमें कहीं लगा लीजिए। ये देश के मेरे परिस्थिति हाहाकार मचा है। शाही जी, बड़ा आरोप है, किसानों ने जितना उत्पादन किया, क्या वाकई में वो खरीदा गया पूरा? मैंने अभी देखिए आपके ही चैनल पर अभी हमारे भाई किसान नेता कमलेश यादव जी ने कहा कि उत्तर प्रदेश ने रिकॉर्ड खरीद की। ये कहीं से छिपा नहीं है, रिकॉर्ड खरीद हुई। दूसरा, मैं एक सवाल आपसे करना चाहूंगा, अगर नहीं हुआ, एक उदाहरण देता हूं मैं। पंजाब के किसानों ने इस बार तिलहन क्या रेट, क्या भाव बेचा बाजार में? खुले बाजार में बेचा है उन्होंने। जम्मू कश्मीर में आतंकवादी भी पत्थर चलाते थे, क्या हक हुआ उनका? देखिए, आप उस तरीके की बात मत कीजिए। आप किसान हैं, हमारे पूज्य हैं, अन्नदाता हैं, आप वही बने रहिए। आप राजनीतिक दलों के बहकावे में मत आइए, आप राजनीति मत करिए। आपकी बात अवश्य सुनी जाएगी, लेकिन एक अच्छे हृदय से, एक बेहतर तरीके से आप लोग सरकार की तरफ हाथ बढ़ाइए। सरकार हमेशा अपनी बाहें खोलकर खड़ा है आपके साथ। आप उनके परिवार के सदस्य हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी हमेशा 130 करोड़ भारतीयों की बात करते हैं, जिसमें आप और हम दोनों हैं। जी देवन जी, कमलेश जी, ये सुनी जी, ये बात लोग उस 130 करोड़ वाले से बाहर हैं। अगर उसमें होते तो हमारी बात सुनी जाती। मैंने क्या बताया, एक बार नहीं, दसियों चैनल से माननीय हमारे राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत जी ने और हमारे जो संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं भारतीय किसान श्रमिक जनशक्ति यूनियन के मान सिंह जी, इन लोगों ने कई बार केंद्र से और जो हमारे भाई साहब बैठे हैं शिवम जी, इन लोगों के द्वारा आह्वान किया है कि कहीं सरकार तक हमारी आवाज पहुंच जाए। चिट्ठी भेजी गई, चिट्ठी का भी जवाब नहीं मिला है। कैसे कह दे हम भी 130 वाले में के? हमको तो लग रहा है हम लोग बाहर वाले हैं, जो हमको एक तरफ छोड़ दिया गया है, जियो या मर जाओ, कोई मतलब नहीं, कोई सुनने वाला नहीं, हमारी बात कोई सुनने वाला नहीं है। हम चाहे 400 से 500 से ज्यादा किसान हमारे शहीद हो गए, किसी नेता ने नहीं देखा। आज इस स्कीम के ऊपर हमारे परिवार की माताएं, बहनें, भाई, बुजुर्ग सभी लोग दिख रहे हैं। गर्मी बीत गई, बरसात बीत गई, ठंडी बीत गई, अब फिर बरसात आ गई। कितने आंधी तूफान हम लोग झेले। अगर 130 करोड़ जनता की सरकार होती तो बात की जाती। कोई भी समस्या का हल सबको पता है, बैठ के निकलता है, लेकिन जब एक टेबल पे कोई आएगा। महीने तो हो चुके हैं और ताली एक हाथ से कभी नहीं बजती, ये हर कोई जानता है। 7 महीने बाद भी हमारा माल जो बिके एमएसपी से नीचे ना बिके, मैं यही चीज तो कह रहा हूँ। अगर ये चीज और जो